कराची में भी मौसम खुशगवार, ठंडी हवाएं चलने लगी। आइंदा 24 घंटों में मौसम कैसा रहेगा और महकमा मौसमियात के इस हवाले से क्या बताना है, ये जानते हैं दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदा सालिया फिरोज खान से। जी सालिया, बताइए किस हवाले से। जी जनाब, शहर कायद पे तो कुदरत मेहरबान है। सितंबर के महीने में अमूमन ऐसा होता है कि कभी हमें गर्मी मिलती है तो कभी मानसून का सीज़न जो है वो मौजूद होता है, उसकी वजह से जो है मतला अबर आलूद हो जाता है। तो इस वक्त शहर कायद का मतला जो है वो जुज़वी अबर आलूद है। ठंडी ठार हवाएं चल रही हैं, ये समंदरी हवाएं हैं और जैसे जैसे ये हवाएं दरख्तों और पत्तों से छनकर आ रही हैं तो ये खुशगवार मौसम का एहसास दिला रही हैं। हवा की रफ्तार की बात करते हैं तो हवा की रफ्तार जो है इस वक्त की तकरीबन 10 नॉट है, जबकि शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड है। 28 डिग्री सेंटीग्रेड होने का मतलब ये है कि ये एक बेहतरीन दर्जा हरारत है हमारे शहर के लिए, क्योंकि अमूमन इस औकाते कार में जो दर्जा हरारत होता है वो 33-34 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो ऐसे में गर्मी की शिद्दत का एहसास किया जाता होता है। लेकिन कराची का मौसम जो है वो मजमूई तौर से बहुत ही ज़्यादा हसीन है। इस वक्त जो शहर कायद के बासी हैं उन्होंने सुबह सवेरे अपना बिस्तर छोड़ के पार्क्स का रुख कर लिया और अपनी सेहतमंदाना सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं। यहाँ पर हमें कुछ नौजवान दिखे पार्क में जो कि क्रिकेट खेलने में मसरूफ़ है, ख़वातीन और बच्चे जो हैं वो फुटबॉल और कोई वॉक में मसरूफ़ है। तो महकमा मौसमियात का भी ये कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान शहर कायद का मौसम यूं ही जुज़वी अबर आलूद रहेगा, साथ ही साथ वक्फे वक्फे से समंदरी जी सालिया, आप भी मौसम एंजॉय कीजिए। बहुत शुक्रिया आपका।